बच्चों के लेने के लिए जा रहे हो? कहाँ है दुकान? चलो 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 देखते हैं। ये देखो बच्चों, इतने सारे खिलौने बच्चों। वाह बच्चों, ये देखो इतने सारे खिलौने की दुकान लगी है। चलो इनको खरीद लो बच्चों। ये देखो इतने सारे मिनी ट्रैक्टर और ऑटो रिक्शा। ये देखो कितनी अच्छी वीडियो है बच्चों। ये तो बहुत ही अच्छे खिलौने। ये देखो ये कितने अच्छे खिलौने हैं बच्चों। देखो क्या चाहिए, चलो ले लो जल्दी। ये देखो बच्चों, ऐसा ट्रैक्टर कितना अच्छा है। देखो छोटू को ये पसंद आया है बच्चों। बच्चों ये देखो मिनी ट्रैक्टर, अगर आपको भी चाहिए तो बच्चों बता देना। देखो हम आपको सारे खिलौने दे देंगे बच्चों। ये देखो ट्रक ट्रम्बा कितना अच्छा लग रहा है। ये तो बहुत अच्छा चल रहा है बच्चों। देखो छोटू इनको रख रहा है देखो अपने पास। ये देखो मोस्टर कार, पानी टैंक बच्चों, इतने सारे खिलौने। ये देखो जेसीबी बच्चों, इन्होंने इतने सारे खिलौने खरीदे हैं। ये देखो बच्चों, अगर आपको भी चाहिए तो वीडियो को लास्ट तक देखो, हम आपको सारे खिलौने देंगे। ये देखो बच्चों ट्रक ट्रम्बा, ये देखो आपके लिए इतने सारे खिलौने लेकर आए हैं बच्चों। ये देखो जेसीबी कितना अच्छा लग रहा है बच्चों। ऑटो रिक्शा, देखो कितने सस्ते खिलौने बच्चों। ये देखो रोड मिक्सर मशीन, ये तो रोड डालकर आ रहा था बच्चों। ये देखो ये क्या है, ये तो रोड क्रेन लग रहा है। ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है बच्चों। ये देखो